उधर जो 3 वाला उसमें चले गए यार। दो 30 कोड 3 पागल है क्या? और आना पड़ेगा। 3 बंदे हैं पता है। मर गया बट बात मत कर, तू लैग हो रहा है। हमरे सामने बहुत बंदे हैं। शर्मा मेरे पास हाँ सुन खा लूंगा। कमा बंदा भग रहा है। करमा बंदा पीछे, करमा भग रहा है बंदा ऊपर। नाइस। बहुत दिक्कत नहीं पड़ा। करमा एक बैंडेज देना। फट ले लेवल 2 वेस्ट आ गया। फाइटर को ऑटोगन पड़ा है उधर एमो नहीं चाहिए। अबे ओपन में फिर बंदे लूट कर रहे हैं यहाँ पे। तो तू मार ना। हाँ तो कवर किल चाहिए ना, मेरे को क्या पता बंदे कहाँ गए। उनकी फायरिंग हो तो कवर चाहिए ना। इधर के दो स्क्वाड के बीच में जाके कुछ झूठ है। बंदे है कहाँ? और दिखा मेरे को, वो दिखा घर दिख। I got supplies. हक दिया इधर बंदा। Enemies ahead. साला मेरे को लगा डीसिंग में गए मैं। डीसिंग में गया है। आई पारबो ना এখন পরে রাখো পরে। जल्दी आर्मी सरपटे इधर, जल्दी आ। पूरी M4 ग्लेशियर वाले साला। उठा इधर उठा पहले, बंदे सामने है। और पिज्जा कमाई के लिए चाहिए। कर्म आ गया पता है मेरे को। उसका बंदा भी होगा घर के अंदर बंदा। अरे आर्मी सोलो था वो। ओए कॉम छोड़। हरामी सब लूट ले। 6 तो तुम्हें को चाहिए भी नहीं था। ओ ट्रक का आवाज में सुना। ओ किन्नर, ओ ड्राइवर। और एक बंदा होगा इधर आसपास, संभाल के। 3x फेंक रहा हूँ। नहीं चाहिए 3 वर्टिकल चाहिए, वर्टिकल। आर्मी क्या नुबड़े थे यार वो दोनों। बोलो वो क्या है, उसको मजा नहीं आ रहा तुमसे खेलने में। चूस लेना। ये गाड़ी हाँ इसका बाप का बुट क्या में ना ऐसे घूम रहा है तेरी माँ की। ओ बाबे कर्मा कहाँ से रे? नेट कर नॉक है। खत्म है क्या? हाँ ये ऑलरेडी दोनों, ये दोनों ऑलरेडी हुए। दोनों ऑलरेडी पक्का? हाँ ना दोनों ऑलरेडी हुए ना। M24 इस पे नहीं चाहिए। अबे बूट कैंप में स्नैपिंग करने का मतलब ही नहीं है। वही हाँ था ही बोले आप। सैम को नहीं, सैम काफी था ही। वो वाइपर वर्टिकल मिल गई। अरे के मुंह से चुराई। क्या उससे भी बच्चा है, इससे भी लूटिंग से भी। पता है मेरे को उसका। मेरे स्ट्रीम पे तेरा तू उसका वॉइस सुनेगा ना। पता है पूरा मेरे को। तूने क्या सुना? मैं तो खेल रहा था कल के उसके साथ। बहुत बकता है साला। कितने साल का है वो? ज्यादा तो माइक ऑफ रखता है पर। अबे बहुत बकता। आपने तो माइक सुन, आपने तो माइक बंद रखता है लेकिन जब Enemies ahead. नहीं रे, अपन नए कोई आया ना तो शर्मा जाता है वो, फिर बाद में माइक खोलता है। कितने साल का है वो? पता नहीं। तू बात कह रहा होगा ना। मैं फक ऑफ ऊपर से। Enemies ahead. इधर ये पत्थर के पास। Enemies ahead. तू है कहाँ पे? कर स्मोक कर दो, कोई स्मोक कर दो।
ठीक है वाला कहाँ बैठ पे? जाओ। मेरे को अच्छा बंदा कहाँ पे था? फ्रीजा मार कर। इधर पत्थर पे बंदा है। Enemies मार कर ahead! नहीं मैंने नॉक किया, वो कहाँ पे गया था भूल गया मैं। ऊपर ही वाले Enemies पत्थर ahead! इसे रिवाइव हो गया तो फिर मुश्किल करेगा। ओह दिखा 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 दिखा, मेरे सामने गए थे भी हो। सामने वाला पत्थर पे बॉम्ब करो मेरे। अरे मेरा स्किल आ गया लॉल। ऑल डेट आई थिंक कर्मा। ओए कॉम क्वालिटी का सब पड़ा इधर। ओए छक्का किसको चाहिए क्या? जल्दी बोलो, क्या छक्का किसको चाहिए? क्या छक्का चाहिए किसी को? छक्का सिक्स एक्स। और हाइफलाइन ऐसे ऐसे। अरे पड़ गए, बाप रे, पता भी चला नहीं। अंदर अंदर आ। मुक- बस इधर एंड दिखा भी नहीं हो कहाँ से पड़ी उसकी। Enemies ahead! फाइट के बाद तो सीन क्या हुआ लुटकिंग का, वो हरो कर्मा ना 2 मिनट करना, थोड़ी पूछूंगा। नाइस है। और पीछे सेम के, मैं घर के अंदर जा रहा हूँ। अबे घर के अंदर तो जाते हैं। मेरा किल आ गया। मेरे पे बंदा। वो कहाँ पे? मेरे पीछे टेंशन कर्मा गया नहीं जोड़ कर अच्छा रहेगा। हमको भी सुनाए थे, माइक बंद कर लेते फाइट के टाइम, ये खराब लगता हमको। मेरे सामने सांप बना है। Enemies ahead! घर पे ये Enemies ahead! बंदे किधर है? हेलो Enemies ahead! ये मेरे सामने। ना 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 पागल है ना क्या? ना ना ना। देख लो Enemies कोई ahead! बंदा है उधर से। नाइस है। आप ऑल डेड। पीछे भी बंदा है इधर 180 की तरफ साउथ में आवाज आ रही है। रुक जा, हेलमेट उठाने दे, मेरे हेलमेट के खत्म है एमो। अरे मार करना थोड़ा हमको। अरे एम के ऑटो, ये कहाँ से चला रहा है एम के? और दिखा कर मना करना, पीक मत ले उसको। पड़ी इसको 10-12। क्लियर है भी आगे। इसने बड़ा चले ऑम लेगा उसको, पहले खत्म कर इसको। सोलो है क्या वो? वो इसने बड़ा बोले फिर जा आ रहा है कवर के लिए। मैं आ रहा हूँ। अरे प्लेयर लूटेंगे फिर परेशान करेंगे। ओह दिख गया। पेड़ पे हूँ मैं, कवर में हूँ। हाँ सुन, दूर में दूर रहे। Enemies ahead! लॉल सॉरी यार, तुम्हारा किल चोरी किया मैंने एक गोली में। इधर मैंने नहीं मारा था। मैं मारा। तो तेरे अबे AWM लेके आया था साला। AWM अब मैं